जयपुर में रहने वाली अरुणा दीदी की बिटिया को आज सोसाइटी में खेलते हुए एक प्यारी सी छोटी सी नन्ही चिड़िया मिली जो घायल थी। उसने सबसे पहले घर पर लाकर चिड़िया के घाव को साफ किया और कॉटन पे बिठा दिया और उसके बाद में अपनी नानी से बात की तो उन्होंने सजेस्ट किया कि ये महीने की ऊर्जा अग्नि है, तो अग्नि को कंट्रोल करने के लिए आपको नीले जल तत्व वाला रंग का उपयोग करना है। तो उनके पास एक नीले रंग की कंडिया भी थी, उसमें उस चिड़िया को रखा और उसमें कॉटन बिछा दी। उससे चिड़िया में बहुत अच्छी हीलिंग भी हुई और साथ में भरोसा भी। तो उसने बिटिया के हाथ पे बैठ के दिया गया खाना भी खाया और दोस्ती भी हो गई और अगली सुबह तक ये चिड़िया आराम से उड़ गई।